दोस्तों हमने बचपन से ही यह सुनते आ रहे हैं कि एक व्यक्ति के 3 या 4 हमशक्ल होते हैं और हमने फिल्मों में, मूवी में, सीरीज में, सीरियल में कई बार इन्हें देखा है और रियल लाइफ में भी ऐसे ही कई देखे जा चुके हैं, चाहे वो फिर चिंकी मिंकी हो या कोई भी हो। और अगर आज मैं कहूँ कि किसी व्यक्ति की शक्ल एक पेड़ से मिलती है तो यह एक अजीब बात होगी, लेकिन यह बात सत्य है। अफ्रीका में एक ऐसे पौधे पाए जाते हैं जिनकी शक्ल व्यक्ति से मिलती है और जब भी कोई उन्हें काटता है तो वह बच्चों की तरह ही रोते हैं। जी हाँ गाइस, उन पौधों का नाम मैट्रक है। मैट्रक नाम के पौधे बहुत रेयर कंडीशन में अफ्रीका के जंगल में पाए जाते हैं और उनकी शक्ल मानव से मिलती है। जब भी कोई इन्हें काटता है या इनको टहनियों को तोड़ता है तो ये बच्चों की तरह रोने की आवाज़ आती है। तो गाइस, कैसा लगा यह फैक्ट जान करके? कि आपको पहले से यह बात पता थी? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे फैक्ट वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें।